तो हेलो गाइस, तो मैं आप सबको बता दूं कि फर्स्ट लेयर कैसे सॉल्व करते हैं। तो हमें सबसे पहले हम स्क्रैम्बल कर लेते हैं क्यूब को। तो आप सब देखते रहिए वीडियो को। तो आप सब देख सकते हैं मेरा क्यूब स्क्रैम्बल हो चुका है। तो मैं आप सबको बता दूं कि सबसे पहले एक बेसिक चीज़ है, आप जान जाइए। तो इसे राइट लेयर करते हैं, इसे लेफ्ट लेयर, और इसे फ्रंट लेयर, इसे बैक लेयर कहते हैं, और ये इसे अप डाउन कहते हैं। तो आप सबको मैं बता दूं कि सबसे पहले फर्स्ट लेयर को सोल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग ऐसा क्रॉस बनाएंगे। देख सकते हैं आप लोग, ये ऐसा क्रॉस बनाएंगे पहले, जिसे हम प्लस कहते हैं। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम क्रॉस बनाते हैं। तो हेलो गाइस, तो देख सकते हैं मेरा क्रॉस बन चुका है। उसके बाद हम लोग कॉर्नर बैठाएंगे, इसे कॉर्नर कहते हैं। तो एक एल्गोरिदम है जो ऊपर दिख रहा होगा, तो मैं आपको कॉर्नर बैठा कर दिखाता हूँ। तो सबसे पहले कॉर्नर बैठाने के लिए हम लोग ये कॉर्नर पर देखो कलर देखना है हम लोगों को। देखो येलो है, ग्रीन है, ऑरेंज है। तो येलो, ग्रीन, यहाँ पर ऑरेंज, येलो, ग्रीन, ऑरेंज, तो यहीं पर हम बैठाएंगे। तो इसको बैठाते हैं। तो मेरा देख सकते हैं मेरा बैठ गया। अब इसको मैं बैठाता हूँ। तो ये देख सकते हैं मेरा एक और मिल गया। देखिए, ब्लू, रेड, येलो, तो यहीं पे बैठेगा। तो 2 3 4 बैठ गया, ये भी बैठ गया। बचा एक और, देखते हैं कहाँ पर है। देखिए, हाँ यहाँ पर एक और, एक यहाँ पर बैठेगा। ब्लू, ऑरेंज, येलो, तो यहाँ पर बैठेगा। तो 1 2 3 4, 1 2 3 4 बैठ गया, देख सकते हैं। तो एक और कॉर्नर बचा है। तो देखिए, ग्रीन, रेड, येलो, यहीं पे बैठेगा। 1 2 3 4 बैठ गया। तो मेरा फर्स्ट लेयर हो चुका है सॉल्व, आप सब देख सकते हैं। तो सेकेंड लेयर का मैं वीडियो भी बना दूंगा।